वहीं से बैठ के करो। हाँ जी हाँ जी Friends, I'm delighted that in our extramural series, the second speaker is going to be Professor Chahal. He'll be properly introduced by Professor M.P. Singh, who is also here. I'm very grateful to both of them to take this series forward. And I will talk for a couple of minutes, with the permission of the chair, about the importance of the topic, and which is, of course, on Mahatma Gandhi, and I would say that the topic, of course, is Mahatma Gandhi and his non-violent revolution, a commemorative lecture. So I will, with the permission of the chair, say a few words about the importance of this topic, especially given that we've just finished a 150th year celebration of Mahatma Gandhi's birth. But before we do that, once again, I'm afraid we must begin on a slightly sad note, because one of our former fellows recently passed away. Her name was Professor Karuna Goswami. And for those of you who have come across her work, you would know that she was a historian of repute. She was associated with the Punjab University in Chandigarh. And of course, she was also the wife of a very well-known art historian, very eminent art historian, Professor B.N. Goswami, who also lives in Chandigarh. And when it comes to Professor Karuna Goswami, she was a well-known person in the Chandigarh academic and intellectual circles. Her books, she has more than 20 books edited and authored to her credit. And she was a historian of some repute. And she was our fellow from 2004 to 2007. For almost 3 years she was here. And she produced a book from the fellowship. It's called the Kulu Dashara History Analysis of the Country's Modern. She lived to the ripe age of 80, and we send our condolences to not only Professor B.N. Goswami, but the other members of her family, surviving members of her family. I believe they have 2 children, and also, of course, as we do normally, we will try and observe a moment's silence. But I just wanted to say that at the age of 80 and above, perhaps it is not mourning that is appropriate for a life well-lived and successful, and also for someone who was so well liked and cherished by her students, her colleagues, and the members of society. Perhaps I think one might even venture to say that a departure after that age is not cause of mourning, but possibly of celebration also, because a life well lived is worth celebrating, though we shall all miss her. So I request all of us, as is customary, to maintain a moment's silence and to wish her spirit its realization and rest in the worlds that are beyond our world.
Thank you very much. I think the RO will also see to it that we send a formal condolence. मैं ये सोच रहा था कि जैसे मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि मैं आजकल टिबेटन बुक ऑफ द डेड पढ़ रहा हूँ और बहुत अच्छी किताब है, पढ़ने लायक किताब है और उसमें यही कहते हैं कि लाइफ और डेथ के बीच में भी कई कई स्टेजेस हैं, उसको बार्डो कहते हैं अंतर्भाव। लेकिन एक चीज़ जो मुझे बहुत अच्छी लगी उसमें, आज जो मैं पढ़ रहा था सुबह, उसमें ये कहते हैं कि मतलब इस दुनिया से विदाई के पहले हम लोगों को मतलब जो यहाँ के जो हमारे हिसाब किताब है ना, उनको पूरा समेटना चाहिए। प्लीज सिट डाउन मैम, प्लीज। तो उसी के बारे में मैं सोच रहा था कि हम जब गांधी की बात करते हैं तब हमें वही एक कुछ दिशा निर्देश मिलता है कि मतलब झगड़ों से ऊपर उठ करके हम अपने प्रतिद्वंदी या दुश्मन को भी हम कैसे माफ़ कर दें, है ना। तो इसी से मैं शुरुआत करना चाहता हूँ क्योंकि परसों चहल साहब ने भी मुझे कुछ इस तरह का की सलाह दी थी कि बहुत बड़ी बात कहते हैं चहल साहब जीसस और गांधी की। तो ये मुझे, मैं सोच रहा था इसके बारे में और इसलिए मुझे लगता है कि ये जो 150th या सेस्क्वासेंटेनियल जो हम कहते हैं गांधी का, उसके पश्चात, उसके उपरांत सम सॉर्ट ऑफ कमेमोरेटिव revaluation is really required for Gandhi. I'll tell you why. Because you see, if you look at the West, every 20 years they reassess everybody. You know, aisa nahi hai ki wahi, kyunki an active civilization which is intellectually and mentally active, wo har kuch saalon baad mulyankan dobara se hota hai. Har ek mahan vyakti ka या किताब का भी, जैसे हम देखते हैं कोई भी आप मुख्य धारा की किताब आप देखेंगे, फॉर एग्जांपल आपको डिकन्स अगर पसंद हैं तो आप देखेंगे कि डेविड कॉपरफील्ड या टेल ऑफ टू सिटीज़ का ये पिक पिक पेपर्स, ग्रेट एक्सपेक्टेशंस, ब्लीक हाउस, ऐसी कोई भी किताब आप देखेंगे ना, हर लगभग 20 साल उसको दोबारा से पढ़ा जाता है, बहुत ही इंटेंसली पढ़ा जाता है। ऐसे नहीं कि वैसे ही पढ़ते हैं लोग, और उसका दोबारा से इवैल्यूएशन, मूल्यांकन दोबारा होता है। तो ये एक मेरे हिसाब से एक स्वस्थ बुद्धि क्या कहते हैं बौद्धिक समाज का लक्षण है कि हम हमारे जो मुख्य धारा की किताबें हैं हो या नेता हो या विचारक हो, उनका दोबारा से मूल्यांकन हो। तो ये अवसर हमारे लिए बहुत अच्छा है ये करने का। और ये आवश्यक क्यों है? एक तो कारण ये है कि जैसे मैंने कहा था कि कैंसल कल्चर के साथ, है ना, गांधी मस्ट फॉल भी एक दुनिया भर में चल रहा है। जैसे गांधी एज अ रेसिस्ट, गांधी एज अ कास्टिस्ट, गांधी एज ए चाइल्ड मोलेस्टर, ऐसी कई चीज़ें आई हैं इन द लास्ट फ्यू ईयर्स। और ज़रूरी ये है कि इन सब चीज़ों को देखा जाए। हम तो कोई डिफेंडर नहीं, हम तो इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, हम तो निष्पक्ष होते हैं। तो वी आर नाइदर डिफेंडिंग गांधी नॉर आर वी अटैकिंग गांधी, हमें वैसे कोई इंटरेस्ट नहीं है। इनफैक्ट उससे मुझे ये लगने लगा है जो मैंने पढ़ा है कि गांधी डज नॉट नीड अ डिफेंस बिकॉज गांधी कैनॉट बी अप्रोप्रिएटेड। और उसका कारण बहुत ही सिंपल है और सरल है। गांधी कैनॉट बी अप्रोप्रिएटेड बिकॉज गांधी सिर्फ एक विचार नहीं है, एक अनुभव है और जीने का तरीका है। तो अगर आप उस तरह से जी नहीं सकते, उन मूल्यों को आप अपने कह सकते हैं जिंदगी में, है ना, उसको आत्मसात नहीं कर सकते, तो आप गांधी को समझ भी नहीं पाएंगे। क्योंकि गांधी में अनुभव, विचार और आचार की एक सुरता दिखती है
जो मॉडर्न सिविलाइजेशन में बहुत कठिन है, क्योंकि हम कहते कुछ है और करते कुछ और है। हमारा जो निजी जीवन है और हमारा पब्लिक पर्सोना है, उसमें बहुत बड़ा फर्क होता है, मैं तो कहता हूँ विरोध भी नजर आता है। तो जब तक हम वो कंसिस्टेंसी नहीं ला पाएंगे, तब तक हम गांधी को समझने में असक्षम होंगे, ऐसे मेरा मानना है। तो गांधी डजंट नीड अ डिफेंस, क्योंकि हम कई लोग उसमें फंस जाते हैं। ट्विटर पे भी मैं देखता हूँ वो ट्रोलिंग शुरू हो जाती है, फिर कई लोग उसमें कूद जाते हैं। बट कहने का मतलब ये रहा है मेरा कि बेसिकली गांधी डजंट नीड अ डिफेंस, बट गांधी नीड्स अ रीथिंकिंग, एंड समटाइम्स रीथिंकिंग एट इट्स लिमिट्स इज वेरी इंटरेस्टिंग। गांधी शुड बी सीन एट हिज लिमिट्स। तो किसी भी, तो उसी तरह यू कैन पुश द एनवेलप ऑफ अंडरस्टैंडिंग। दिस वाज व्हाट आई वाज ट्राइंग टू से। तो अब हम जब देखते हैं इस 150th सेलिब्रेशन को, थोड़ा सा हमने यहाँ से शुरुआत की थी। जनरल अता हसनैन आए थे एंड ही मेड अ वेरी इंटरेस्टिंग पॉइंट। दिस वाज ऑन द 1st of October 2019, जो मुझे याद आ रहा है, पूल थिएटर में उन्होंने लेक्चर दिया था। एंड ही आस्क दिस क्वेश्चन दैट व्हाई इज अ सोल्जर स्पीकिंग ऑफ गांधी। देन ही मेड अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट अ सोल्जर फाइट्स अ वॉर, सोल्जर्स फाइट वॉर्स, बट गांधी इज वेरी इंपॉर्टेंट नॉट ओनली इन वॉर बट इन पीस टाइम, बिकॉज वॉर कैनॉट सॉल्व एवरी थिंग। एंड वॉट आर दी कंडीशंस फॉर को एग्जिस्टेंस, इफ यू वॉन्ट टू अंडरस्टैंड दोज देन यू हैव टू गो टू गांधी। कि वेन देर इज अ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, वेन देर आर अपोजिंग आइडियाज, वॉट आर द कंडीशंस ऑफ को एग्जिस्टेंस। तो मैंने, अब मेरी किताब में, मैं जिक्र इसलिए कर रहा हूँ, मेरी किताब तो मैं हाँ लाया था, मैंने सोचा मैं ला, मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि अगर हम 150th ये पूरा वर्ष अगर हम देखें, तो देयर हैज नॉट बिन दैट मच न्यू थॉट ऑन गांधी। कोई बौद्धिक दृष्टि से बहुत बड़ी उपलब्धि नजर नहीं आती। बहुत कम किताबें निकली हैं पिछले 4-5 साल में जो गांधी को नए सिरे से देखने की कोशिश कर रही है। तो एक तो वीना हावर्ड की किताब है, आई थी यहाँ पे, उन्होंने लेक्चर भी दिया था, जिसपे उन्होंने वो मुद्दों को लिया है, गांधी, ब्रह्मचर्या और वो सारी कुछ विवादास्पद चीजों को लेकर के उन्होंने बहुत अच्छी किताब लिखी है। आई थिंक इट इज बिन पब्लिश बाय SUNY प्रेस, ऑल्बनी से जो निकलती है किताबें, स्टेट यूनिवर्सिटी ऑफ न्यूयॉर्क प्रेस एट ऑल्बनी। वो किताब मेरे पास है नहीं, बट बौद्धिक स्तर पे कम नया विचार आया। इसकी एक वजह यह है कि गवर्नमेंट, जिन्होंने ऑफिशियली गांधी 150th मनाने की मुहिम, गांधी एट 150, वो हम देखते हैं ना, वो हर जगह वो लगता है, वो उसका लोगो, वो गांधी को क्रियान्वयन कैसे होता है उस पे जोर दिया, गांधी इन एक्शन पे। तो सारे गवर्नमेंट के प्रोग्राम्स इन चीजों पे ज्यादा ध्यान दिया गया है, और फिर गांधी के चश्मे वगैरह उसको लोगो बना के, स्वच्छ भारत। एंड आई हैव ऑल्सो रिटन एन आर्टिकल अबाउट, जब हम ये देखते हैं पैंडेमिक की अवस्था आजकल, तो आई हैव मेड द आर्ग्यूमेंट दैट गांधी इज नॉट ओनली द फादर ऑफ द नेशन, यू मे डिस्प्यूट दैट, बट ही सर्टनली द फादर ऑफ पब्लिक हेल्थ। ये मैंने एक आर्टिकल लिखा है, मैंने ICMR, इंडियन काउंसिल मेडिकल रिसर्च, प्रोफेसर भार्गव ने मुझे बुलाया था, एक बहुत अच्छा सेमिनार हुआ था, उसमें मैंने ये प्रस्ताव रखा था, और काफी मैंने लंबा एक पेपर लिखा है इस पे। बिकॉज गांधी रोट टू बुक्स, गाइड टू हेल्थ एंड की टू हेल्थ। तो साउथ अफ्रीका में जब प्लेग हुआ, जोहानसबर्ग में एक प्लेग आया था बोअर वॉर के बाद, तब गांधी बहुत निडर होके हर जगह जाते थे जहां प्लेग गया था, एंड इंडियन क्वार्टर्स वर इन अ वेरी बैड सिचुएशन, अपार्टाइड था आपको तो पता है, एंड जोबर्ग वॉज अ कम्प्लीटली सेग्रीगेटेड सिटी। तो जहाँ पे भारतीय क्या कहते हैं नस्ल के लोग रहते थे, वहाँ परिस्थितियाँ बहुत खराब थी, सैनिटेशन लगभग था ही नहीं। तो उसमें गांधी जी एकदम घुस पड़ते हैं, और उसके बाद इंडियन ओपिनियन में 1906 की बात है जो मुझे याद आ रहा है, 5 या 6 उस समय लगभग, एकदम 21 गाइडलाइंस ऑफ हेल्थ उसमें छाप देते हैं कि आपको प्लेग से बचना, तो ये आप नियम पालन कीजिए इनका। तो आज भी वो प्रासंगिक है, बल्कि हमें थोड़ा सा संशोधन करके मैंने इसके बारे में हिमांजलि में भी लिखने की कोशिश की है, चेष्टा की है, लेकिन 21-22 में से तो
आधे अधिक से भी ज्यादा रेलेवेंट है। हाथ धोना, हाइजीन रखना, फ्रेश एयर, फिर कहते हैं कि एक कमरे में दो से ज्यादा लोग न सोएं, और आपको आप संक्रमित हो तो तुरंत आप अथॉरिटीज को इन्फॉर्म करें। डरिए मत, ऐसा मत सोचिए कि गवर्नमेंट आप ही को पकड़ लेगी, जैसे हमारे यहाँ मान्यता है कि जो कोई रिपोर्ट करता है उसी को पहले पकड़ते हैं ना, इस तरह से। ये तो वो पढ़ने लायक है। और इतनी अच्छी चीजें जैसे कपड़ों को कैसे, अगर कोई संक्रमित व्यक्ति हो तो कपड़ों को कैसे धोना चाहिए, वहां से लेके इतनी डिटेल में उन्होंने लिखा है। एंड गाइड टू हेल्थ तो उनकी बेस्ट सेलर बनी थी, कई भाषाओं में वो अनुवादित भी हुई, हिंदी में हुई, अंग्रेजी में रमा अय्यर ने उसका अनुवाद किया था। और फिर बाद में अगर आप देखें, 1942 की बात कर रहा हूँ, जब 42 के आसपास जब उनको दोबारा जेल जाना पड़ा, यरवादा में थे, यरवादा मंदिर कहते थे उसको, आगा खान पैलेस को पुणे के पास, तो तब वो दोबारा इस पुस्तक को पढ़ते हैं और उसका निचोड़ निकाल के की टू हेल्थ छाप देते हैं। और हम देखते हैं कि इतने सालों बाद उनके मूल विचारों में कोई ज्यादा फर्क नहीं है, वही वही चीजों, मतलब प्रोफिलैक्सिस पे ज्यादा है, क्योर पे कम है, प्रिवेंशन पे ज्यादा जोर है, क्योर पे कम है। हिंद स्वराज आप पढ़ेंगे तो डॉक्टर्स की बहुत आलोचना की गई है उसमें, कि डॉक्टर्स, उनका ये कहना है जो मैंने आर्टिकल में लिखा है, कि गांधी लिंक्ड गुड हेल्थ विद द बायो सोशियोलॉजी ऑफ गुड सिटीजनशिप। उनका ये कहना था कि आपको अच्छा नागरिक बनना है तो आपको स्वस्थ रहना पड़ेगा, और स्वस्थ रहने के लिए आपके नैतिक जो मूल्य है वो अच्छे होने चाहिए। सो ओनली अ मॉरल पर्सन कैन बी अ हेल्दी पर्सन, नॉट अ फिजिकली हेल्दी, जैसे हम नॉर्मली सोचते हैं। तो उसमें वो सब आश्रम वाउज वगैरह आ जाता है, सत्य हिंसा सत्य परिग्रह वगैरह वगैरह, वो पूरा जो होता है उसमें वो आता है। तो ही वॉज द ओनली वन आई थिंक जिन्होंने द हेल्थ ऑफ द इंडिविजुअल, उसको जो बॉडी पॉलिटिक के हेल्थ, इसलिए मैंने उसको एक बायो पॉलिटिक्स एंड बायो सोशियोलॉजी ऐसे मैंने उसका वर्णन किया है। टॉम ऑल्टर की बहुत अच्छी किताब भी है इस पर, जोसेफ ऑल्टर, नॉट टॉम ऑल्टर, जो बर्कली में है, कि गांधी ने मानवीय शरीर को एक इतना महत्वपूर्ण इंस्ट्रूमेंट बनाया क्रांति का, और उसके लिए गुड हेल्थ में हाइजीन वगैरह तो मानती हैं, बट नेचुरोपैथी वगैरह करके बेसिकली उनका ये कहना था कि गुड हेल्थ इज नॉट पॉसिबल विदाउट गुड कैरेक्टर, ये मैं कहना चाह रहा हूँ। तो पब्लिक हेल्थ के भी वो फादर हैं, तो ऐसे नए विचार कम आ रहे थे। तो इसलिए मैं आपको बधाई देता हूँ चहल साहब, कि आपने गांधी को दोबारा सोचने का आपने ये किया है, पहल की है। तो इसमें मैं एक दो चीज बताना चाहता हूँ जो मुझे अच्छी किताबें लगी। एक तो किताब निशिकांत कोलगे की किताब है, ये IIT मद्रास में थे, फिर उनको प्रोफेसरशिप मिल गई है। तो जो जाति और वर्ण को लेकर, जाति और वर्ण हम थोड़ा सा उसको भिन्न मानते हैं, वर्ण व्यवस्था और जाति को लेकर गांधी के विचार पे काफी बैलेंस्ड किताब है, खुद भी दलित हैं, तो ये कुछ अच्छी किताब ऑक्सफर्ड ने निकाली है पढ़ने लायक जो मुझे लगी। मेरी किताब पे मैं ज्यादा नहीं कहूंगा, बट ये आफ्टर लाइफ ऑफ गांधी, मैंने ये कहने की कोशिश की है कि महात्मा की संज्ञा उसी को दी जाती है जिनकी आफ्टर लाइफ, मरणोपरांत उनकी जो क्या कहते हैं हम, धर्मकाया कह सकते हैं, वो उनकी जीवनी से विशाल है, वही महात्मा है। तो हम जीवन पे ध्यान न दें, लेकिन कह सकते हैं कि गांधी जो विचार है उस पर ध्यान दें, इस तरह मैंने। तो ये भी आप पढ़ सकते हैं अगर आपको, इसका टाइटल है डेथ एंड आफ्टर लाइफ ऑफ महात्मा गांधी, और इसमें मैंने कुछ साइको एनालिसिस का यूज करके ये आर्ग्यूमेंट की है कि भारत जो देश है, इट सफर्स फ्रॉम द ट्विन ट्रॉमास ऑफ पार्टीशन एंड गांधीज असैसिनेशन एट इट्स बर्थ, बर्थ ट्रॉमास, और वो साइकोलॉजिकल गिल्ट भी होता है। तो वो गिल्ट से बाहर, वो मैंने कार्ल यास्पर्स वगैरह गिल्ट की थियोरी, वायलेंस की थियोरी इसमें लगा के, तो दो भाग है। पहले भाग में तो पूरा थियोरी है, सेकंड जो उसका भाग है इस किताब का, गांधी के हर रोज
दिए हुए स्पीचेस, प्रेयर मीटिंग्स की स्पीचेस का मैंने इसमें अध्ययन किया है। आखिरी उनके सितंबर जब दिल्ली आते हैं, बारिश का दिन है कलकत्ता में, मामले सुलझा के हिंसा को मिटा के दिल्ली पहुंचते हैं, उनको रहना है स्वीपर्स कॉलोनी जिसको भंगी कॉलोनी कहते थे। गवर्नमेंट मना करती है कि आपकी सुरक्षा वहाँ हम गारंटी नहीं कर सकते, तो वहाँ से लेके बिरला हाउस में उनको जगह दी जाती है, जो आज 30 जनवरी मार्ग कहलाता है। गांधी वहाँ गांधी स्मृति है अगर आप जाएंगे, और वहीं उनकी हत्या होती है 30 जनवरी 1948 को। तो एक कमरे में वो रहते हैं, ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि आई एम लिविंग हियर बट आई एम नॉट ऑफ द बिड़ला हाउस। तो वहाँ से जो एवरी डे उनके प्रेयर मीटिंग्स में जो स्पीचेस थे गांधी के, उसका मैंने विश्लेषण किया है कि उससे उनके विचार में कोई परिवर्तन हो, हिंसा को लेके, हिंदू मुस्लिम यूनिटी को लेके कोई बदलाव आया हो, तो देखने की मैंने कोशिश की है। और बेसिकली एक पहले एक थियोरी थी, थोड़ी सी आशीष नंदी ने उसके बारे में लिखा था, दूसरे लोगों ने, कि ही इज द को स्क्रिप्टर ऑफ हिज ओन डेथ। अपने मृत्यु की स्क्रिप्ट वो खुद लिख रहे हैं, ऐसा नहीं है कि किसी ने उनको जस वैसे ही मार दिया। उनको बहुत भली भांति पता है कि मुझ पे आक्रमण होने वाला है, मेरी जिंदगी को खतरा है, लेकिन किस तरह मैं मरना चाहता हूं वो खुद उसका चयन करते। ये मैंने साबित करने की कोशिश की है पूरा रिकॉर्ड निकाल करके। तो ये किताब है। और आखिरी में मैं टिबेटन बुक ऑफ द डेड में आऊंगा 1 मिनट बाद। और ये एक किताब मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, जो एक राजा राव की किताब है, एंड इट्स कॉल्ड महात्मा गांधी द ग्रेट इंडियन वे। ये अभी अभी आई है, इसमें मैंने लगभग 40 पेजेस का इंट्रोडक्शन भी लिखा है, क्योंकि राजा राव को मैं पर्सनली जानता था। लेकिन ये एकदम अद्भुत किस्म की किताब है, जहाँ पे इन्होंने गांधी पुराण लिखा है। क्योंकि इनका कहना ये है, इस किताब में आर्ग्यूमेंट ये है कि भारत हिंदुस्तान की सच्चाई को समझने के लिए, जो हम कहते हैं फैक्ट, फैक्ट इज नॉट इनफ। तो उसका मैंने इस तरह अंडरस्टैंडिंग मेरी ये है कि सीइंग विथ थ्री आईज, हम तीन आंखों से देखते हैं। एक आंख से फैक्ट दिखता है, दिखती है, दूसरी आंख से दंत कथा दिखती है, लेजेंड दिखती है। जैसे हम गांधी के कई लेजेंड्स हैं, है ना, और गांधी को एक तरह से पॉलिटिकली यूज किया गया था, और अब गांधी मस्ट फॉल में दूसरे लोग उनको गिराने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि दावा यह है कि गांधी ने हिंदुओं को कमजोर किया, बुजदिल किया, ब्रिटिश एजेंट रहे, ये सब चल रहा है ना, ब्रिटिश एजेंट रहे, और पार्टीशन है ना का उत्तरदायित्व तो उनके सर पे जाना चाहिए, वगैरह वगैरह। तो एक तरफ से उनको महात्मा, एक लेजेंड वो है, दूसरी तरफ से देशद्रोही वगैरह, दूसरी लेजेंड। तो ये मैंने कहा, एक फैक्ट से एक आंख दिखती, एक आंख आंख से फैक्ट देखते हैं हम, दूसरी आंख से हम देखते हैं लेजेंड, लेकिन जो तीसरी आंख है, ये वाली बीच वाली जो खुलती नहीं अक्सर, हम लोगों की आंख, तीसरी आंख नॉर्मली वो दृष्टि खुलती नहीं है ना, और जब वो खुलती है तो वो मैं कहता हूँ आई ऑफ विजडम, वही वो रेकनसाइल, वो जो डुअलिज्म्स हैं, एंटीनमीज हैं, तो वो रेकनसाइल करने के लिए विजडम चाहिए, है ना, वो उसी से। तो ये गांधी पुराण लिखा है इन्होंने, आप देखेंगे कैसे अद्भुत शैली में, लेकिन फैक्ट एक भी गलत नहीं है इस तरह। तो ये अद्भुत ये है। तो ऐसी कुछ चुनिंदा चीजें निकली हैं, तो उसमें मैं आशा करता हूं कि चहल साहब का भी, चहल साहब की पहल भी इसमें हम शामिल कर पाएंगे, कि कुछ नई सोच गांधी के बारे में। और आया इसमें खास करके बहुत जरूरी है, क्योंकि हम अक्सर यहाँ गांधी वीक भी मनाते आ रहे हैं, तो कुछ नई सोच आनी चाहिए, ये मेरी इच्छा थी, होगा कि नहीं बात अलग है। तो आखिरी चीज मैं ये कहना चाह रहा था कि अब टिबेटन बुक ऑफ डेड की मैंने बात की, तो उसमें एक मान्यता है कि जो बहुत ही एडवांस सोल होता है, तो जब वो गुजर जाते हैं तो सिर्फ चंद नेल्स टीथ ऐसी चीजें रहती है, उसको रेनबो बॉडी कहते हैं। मतलब मरने के पहले ना वो शरीर को ही तब्दील कर सकते हैं तपस्या से। तो
तो इन्होंने एक रिकॉर्ड में दिखाया, मैंने तो कभी नहीं देखा ऐसी चीज, मैं बात कर रहा हूँ मेरी, बट इन्होंने जिन्होंने किताब लिखी सोग्याल रिम्पोचे ने, उन्होंने कहा उनके गुरु के गुरु थे, बहुत ही सिंपल आदमी थे, तिब्बत में थे, तो उनके मरने का समय आ गया, तो उन्होंने सबको कहा कि अब 7 दिन के लिए मुझे कोई डिस्टर्ब न करें। तो वो वहां रहने लगे उनके कक्ष में 7 दिन के बाद, और ही हैड कवर्ड हिमसेल्फ विद अ ब्लैंकेट जब उनको पाया गया। तो फिर उनका जो उनको देख रहे थे, दे सॉ हिज बॉडी श्रिंकिंग, और जब ब्लैंकेट उन्होंने खोला, ये किताब में लिखा है, आई डोंट बिलीव और नॉट बिलीव, मैं सिर्फ रिपोर्ट दे रहा हूँ, तो दे फाउंड दैट देर वॉज नथिंग देयर, ओनली सम रेमिनेंट्स वर देयर, उसको रेनबो बॉडी कहते हैं। तो जब हम गांधी की बात करें, तो मैंने इसमें भी इसका जिक्र किया है कि जब उनकी चिता जल रही थी तो कोई उनके पास में खड़ा नहीं हो पा रहा था, मतलब आग इतनी तेज थी यमुना के किनारे कि सारे उनके अनुयायी, नेहरू, पटेल, सबको बहुत दूर पीछे हटना पड़ा। और जब वो एशेज आए तो बहुत ही कम थे, कुछ था ही नहीं समझ सकते हम, लेकिन वो जो लकड़ी बिकड़ी वो सब करके 23-24 अर्न्स में उसको भर के यहाँ वहां बिखेर दिया। बट जब वो गए तो दुनिया में उनके पास उनके पजेशंस क्या थे, उस कमरे में जाके आप देखेंगे वो रखे हैं, एक चश्मे थे वो भी टूटे, एक घड़ी थी वो टूट के गिर गई थी, है ना, तो उसी से पता चलता है कि कब उनको गोली उन पे धार दी गई थी वो, फिर उनके कुछ खड़ाव थे। तो ये इतना बड़ा आदमी जिन्होंने 100 वॉल्यूम से ज्यादा लिखा है, वो छोड़ा ही नहीं उन्होंने, बैंक अकाउंट नहीं था, और जो पैसे थे वो, मतलब वो आते थे बुक रॉयल्टी थे से, वो नवजीवन को दे दिए, नवजीवन ट्रस्ट को दिए। तो वो कमरे में बस जो 4-5 चीजें थी उनकी, उतना ही था। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि आफ्टर लाइफ उसका महान इसलिए हो सकता है क्योंकि अपना कुछ बचा ही नहीं, सब जैसे कि तैसी धर दीनी चदरिया, जो कबीर कहते हैं ना, जैसी चादर चादर मिली वैसी की वैसे दे दी। तो उसी के नोट पे मैं अब आपको आमंत्रित करता हूँ, थोड़ा सा सुन के। हाँ जी, आप दोनों को मैं कह रहा था, सबसे पहले तो अध्यक्ष जी आएंगे, अध्यक्ष महोदय आइए सर, मैं थोड़ा सुन के फिर मैं ऊपर जाऊंगा, वो तो नॉर्मली चलता ही है यहाँ पे, सैलरी डे भी है तो आज तो कुछ आतिशबाजी होगी। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। और डायरेक्टर प्रोफेसर मकरंद परांजपे सर, प्रोफेसर साहब एंड फेलोज, I don't know why Professor Chahal requested me to chair this lecture, this session. It's only because of his affectionate nature that I could not say no. Otherwise, I don't feel myself qualified to be here in this chair today. I have not read Gandhi much. I know Gandhi through two of my icons when I was in Patna College and Patna University, Jay Prakash Narayan and Ramdhari Singh Dinkar, the Hindi poet. They used to come to the university campus quite frequently. They were very frequently invited and they never said no. And they enjoyed talking. So my exposure to Gandhi is through JP and Dinkar. And none of them was a Gandhian to begin with. It was only at a later phase of their lives that they became Gandhians. And when I heard JP quite frequently, he was in his
Gandhian phase, after his socialist phase. Another exposure to Gandhi occurred in a course in a PhD course at the University of Alberta, taught by a psychoanalyst, a British Canadian, who made us read a book which I always carry. Erickson's Gandhi's Truth, The Origins of Militant Nonviolence. So, and that's a remarkable book. That is a psychoanalytic biography of Gandhi. Erickson himself calls himself a psychohistorian. And it's a remarkable work of psychohistory, which I can never forget. I still carry the book and occasionally read it. So, Professor Paranjape very appropriately said, and this idea has been coming to my mind, that every person, every great person, must be re-evaluated. And as a political scientist, I have been re-evaluating him. He is given credit for independence of India. It was largely a contribution that goes to him. But then there were other factors that were contributing towards it. There were many other streams in Indian politics who, in their different ways, were trying to achieve the same objective. And there were many other events that took place. And perhaps the most important factor was that the British were so much enervated by the Second World War that they were not powerful enough to stay on in India for long. And in fact, they departed from India before the date they had set for their departure. And then there was Subhash Chandra Bose's Indian National Army. Then the Indian Navy revolted against the British. So all these factors are almost totally forgotten when the entire credit for independence is given to Gandhi. I still believe that Gandhi contributed to this end most significantly. But these other factors should not also be forgotten. And I should not take more time. If I have to say anything, I will say at the end of the lecture, because Professor Chahal is the main speaker today, and he has a remarkable biodata. He has a remarkable biodata. Before joining this institute, he taught and he will still teach at the Kurukshetra University as a professor of history. He has also been there in a number of other capacities, including the headship and deputy directorship of the Ambedkar Center. And he has 30 research papers and at least two books. One on Ambedkar and another on Dalits and the Congress. And you already know the subject on which he's going to speak. And I noticed that he has used both sides of this paper, which is a Gandhian trait. Gandhian way. Gandhi never wasted anything. Yeah. Even the Raddi paper was used by him for taking notes and things. So if I have more to say, I will say at the end, because I don't want to take his time. Professor Chahal. Thank you. Chahal. Thank you.
थैंक यू रिस्पेक्टेड चेयर प्रोफेसर एम पी सिंह एंड रिस्पेक्टेड प्रोफेसर परांजपे और ऑनरेबल डायरेक्टर एंड माई डियर फेलो फ्रेंड्स एट द आउटसेट आई वुड लाइक टू फॉर्मली थैंक the authorities of this institute for allowing me to deliver this lecture. In fact, it's a prestigious lecture because this year I'm the first person who is delivering lecture on Gandhi, a commemorative lecture on Gandhi, which we are celebrating nowadays. And my lecture has been arranged or organized in the extramural activities. This is the idea of our visionary director. तो इस सीरीज में हमारे जैसे लोगों को भी मौका मिल गया, so I'm grateful. ज़्यादा formalities में समय ना गवाते हुए मैं सीधा टॉपिक पे आता हूँ. As Professor Pranjpe said, reassessment or reappraisal or re-evaluation of great persons is required and necessary. ज़रूरत है इस बात की. और मैं भी एक खास नज़रिया, एक खास दृष्टिकोण से गांधी पे विचार कर रहा हूँ यहाँ पे आपके बीच में. देखिए, गांधी पे बहुत सारे, ज़्यादातर जो आप लोग सुनते हैं जिसमें परांजपे साहब भी हैं, एम पी सिंह भी हैं जिसमें शामिल है, एक ब्रॉड जनरलाइजेशन कर रहा हूँ, तो वो एक खास तरह की स्ट्रीम है. लेकिन एक दूसरी स्ट्रीम भी है जिसके जो बहुत कम गांधी पे बात करती है. तो मैं शायद उस स्ट्रीम को रिप्रेजेंट करता हूँ, और अगर वो बात करती भी है तो गांधी की आलोचना ज़्यादा हुई है. शायद किसी दलित स्कॉलर को आपने गांधी पे बोलते हुए नहीं सुना होगा, लेकिन मैं बोलता हूँ, धड़ल्ले से बोलता हूँ, खूब बोलता हूँ, और मेरे लेक्चर की बड़ी डिमांड है गांधी पे मेरी, काफ़ी ज़्यादा. गांधी पे भी, अम्बेडकर पे भी, फुले पे भी, इन पे मैं बोलता रहा हूँ और काफ़ी लोग अप्रिशिएट करते रहे हैं. तो जैसे सर भी एक किताब दिखा रहे थे, लेकिन इस परंपरा में जो अम्बेडकरियन ट्रेडिशन जिसको कहते हैं स्कॉलरशिप की, या दलित बहुजन ट्रेडिशन जिसको कहा जाता है, इस परंपरा में नॉर्मली, इसलिए मेरा झगड़ा उधर ज़्यादा हो जाता है, नॉर्मली गांधी पे थोड़ा सा नेगेटिव बातें ही ज़्यादा होती हैं. लेकिन हाँ, आफ्टर ऑल वी आर हिस्टोरियंस. हिस्टोरियन को सबसे पहली जो चीज़ है वो जो मेंटेन करनी चाहिए, वो है ऑब्जेक्टिविटी. और ऑब्जेक्टिविटी ऐसे कह देने से नहीं आती, और गांधी भी कह देने से नहीं बन जाता कोई, जैसे आप कह रहे थे. देखिए, गांधी पे बातें हम सब करते हैं, हम सब पूरा भारतवर्ष करता है, लेकिन गांधी को प्रैक्टिस करना आसान नहीं है. मैं अपने दोस्तों से हमेशा ये बात कहता हूँ, आपसे भी कह रहा था मैं, और पटेल साहब भी मेरे अच्छे फ्रेंड हैं, इनसे भी मैं कई बार कहता हूँ कि गांधी को हमें प्रैक्टिस भी करना, और बड़ा मुश्किल काम है ये, बहुत मुश्किल काम है. मैं कोशिश कर रहा हूँ, अब ज़िंदगी के एक दूसरे फेज में आ गया हूँ, 50 से ऊपर का हो गया हूँ, अब थोड़ी सी मैच्योरिटी आ जाती है, वो एग्रेसन नहीं रहता, तो मैं गांधी को प्रैक्टिस करने की शायद कुछ कोशिशें कर रहा हूँ. मेरा जो थीम है, देखिए मैं क्यों इस पे बोलने की हिम्मत कर रहा हूँ, गांधी पे बोलना कोई आसान काम नहीं है. गांधी ने लिखा इतना सारा है, तो लोग हिंदुस्तान में बोलते बहुत ज़्यादा हैं, और हिस्ट्री पे तो बहुत बोलते हैं, हिस्ट्री के लोगों पर भी बहुत ज़्यादा बोलते हैं, लेकिन बोलने के लिए हिम्मत चाहिए. और हिम्मत मेरे अंदर तो तब आई है जब मैंने गांधी के कलेक्टेड वर्क्स पढ़े. मैं इतना कह सकता हूँ, शायद दावे से भी कह सकता हूँ, कि आई हैव गॉन थ्रू द 90 वॉल्यूम्स जो अर्लियर जो 90 खंड छपे थे, पब्लिश हुए थे, आई हैव गॉन थ्रू ऑल ऑफ देम इन माई रिसर्च डेज. और मेरा जो काम है वो गांधीयन पीरियड पे ही था, कांग्रेस पे था, कांग्रेस एंड दलित. लेकिन कांग्रेस की सारी पॉलिसी हम सब जानते हैं गांधी की ही बनाई हुई थी, अदरवाइज कांग्रेस में मुझे नहीं लगता कोई और भी लीडर है जो दलित इश्यू पे इतना ज़्यादा पैशनेटली या इतना कंसर्न हो कि जिसने सोचा हो. और जिसने सोचा भी है, गांधी के अनुयायी ही थे, एक दो लोग हैं ऐसे. खैर, तो इस थीम के कंटेक्स्ट में मैं गुजरा हूँ, और
टोटलिटी में जब गांधी को पढ़ा हूँ, देखिए गांधी का एक आर्टिकल आपने उठा लिया और उसके बेस पे आप कहने लगे ये गांधी है, ऐसे गांधी का असेसमेंट नहीं होता, ऐसे किसी का भी असेसमेंट नहीं हो सकता। अब एक 1920 का गांधी है, एक 1942 का या 1948 का गांधी, उसमें बहुत फर्क है। सर कह रहे थे कि गांधी के बेसिक आइडियाज में बदलाव नहीं आता, थोड़ा सा मैं इनसे डिसएग्री करते हुए कहता हूँ, देखिए हर हर व्यक्ति बदलता है, आप भी हर दिन बदलते हो, मैं भी बदला हूँ। एक टाइम में गांधी का आलोचक था, मेरे परिवार में गांधी को पसंद नहीं किया जाता था, लेकिन मैं आज इस मैच्योर स्टेज पे हूँ कि मैं गांधी पे बात भी कर रहा हूँ। तो गांधी भी बदले हैं, हाँ उनके बेसिक जो आइडियलिज्म है वो नहीं बदलता, ये कह सकते हो, जो कि यूनिवर्सल है। देखिए बेसिक यूनिवर्सल वैल्यू कभी नहीं बदलते, वो तो हमेशा से वही है। अब सच सच तो हमेशा से ही पूजनीय है, अहिंसा तो हमेशा से ही है। कई लोग ये ऑनलाइन जुड़ रहे हैं ना जी, ओके सो थैंक यू। हाँ तो मैं कह रहा था दोस्तों, गांधी पे मैं बोलने की जो बात जो हिम्मत करता हूँ वो हिम्मत आती है इससे कि मैंने प्राइमरी सोर्सेज देखे और प्लस साथ में एक किताब भी लिखी है दलित पैट्रनाइज करके, जो बेसिकली गांधीयन पीरियड पे ही है। आज मैं बहुत सारे, देखिए गांधी के बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं सर, भी कई सारे एस्पेक्ट्स की चर्चा करके गए, आप भी थोड़ा सा बता रहे थे इस जो साइको एनालिसिस वाला मामला है, बहुत सारी चीज़ें उनकी पर्सनल लाइफ पे, उनके बहुत ही निजी जो एस्पेक्ट्स हैं उन पर भी बहुत लिखा जा रहा है। एज ए हिस्टोरियन मैं इस बात को पसंद नहीं करता कि किसी की व्यक्ति की निजी ज़िंदगी के कुछ पहलुओं को लेके और उसको जो है उसकी बहुत ज़्यादा आलोचना की जाए। निजी ज़िंदगी सबकी कॉम्प्लिकेटेड होती है और उसमें कई सारी चीज़ें होती हैं। हमारा एज ए हिस्टोरियन जो हमारा काम है या एज ए सोशल साइंटिस्ट, वो ये है कि हमारी सोसाइटी के लिए या हमारे देश के लिए, समाज के लिए गांधी जी ने क्या किया, हम सब की जिसकी हम सब की लाइफ पे जिसका प्रभाव पड़ता है, और वो प्रभाव शायद आज भी है और शायद आगे भी हम देख रहे हैं वो होने जा रहा है। तो वो उस नज़रिए से अगर हम गांधी को देखें या किसी भी ग्रेट मैन ऑफ हिस्ट्री को देखें तो वो शायद ज़्यादा अच्छा रहेगा। और इस संदर्भ में मैं पर्टिकुलरली, वैसे गांधी के बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, मैं फ्रीडम मूवमेंट में उनके रोल की थोड़ा सा चर्चा कर रहा हूँ, हालांकि इस टॉपिक पे हम सब जानते भी हैं, लेकिन फिर भी मेरी एक थोड़ी सी जो दृष्टि है उससे हो सकता है कुछ नए फैक्ट्स आपको पता चलें। फ्रीडम मूवमेंट पे जो डिबेट है गांधी को लेके, देखिए वो डिबेट अब डॉक्टर साहब भी बता के गए हैं, परांजपे साहब, उसमें उनके आलोचक, मैं उससे भी पहले थोड़ा सा ये बताऊं कि गांधी के जो आलोचक हैं, जैसे आज भी काफ़ी आलोचनाएं हो रही हैं, कई लोग रेसिस्ट कह रहे हैं, कई लोग कास्टिस्ट कह रहे हैं, और भी कई तरह की बातें कही जा रही हैं, तो गांधी की आलोचना ऐसा नहीं कि आज हो रही है, गांधी की आलोचना हमेशा से होती आई है। देयर वर सो मैनी क्रिटिक्स ऑफ गांधी ड्यूरिंग हिज लाइफ टाइम, इवन फॉर इंस्टेंस रिवोल्यूशनरी हैं वो उनके आलोचक थे, हम जानते हैं, सोशलिस्ट वर आल्सो द हिज क्रिटिक, काफ़ी आलोचना करते थे, समाजवादी लोग कम्युनिस्ट लोग हैं वो आलोचना करते थे, मुस्लिम जो फैनेटिक हैं या जो मुस्लिम कम्युनल जो पॉलिटिक्स चल रही थी वो लोग गांधी की आलोचना करते थे, इधर से हिंदू जो सो कॉल्ड हिंदू नेशनलिस्ट लोग हैं या उसमें एक राइट विंग है वो गांधी की आलोचना कर रहे थे, उनमें से एक आदमी ने गांधी को मार भी दिया। तो गांधी अम्बेडकराइट लोग हैं वो गांधी की आलोचना कर रहे थे। देखिए मैं सच कहूँ तो मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन है, गांधी को पसंद नहीं करते थे, हम आज भी नहीं करते गांधी को पसंद सही मायनों में पूरी तरह, उस जमाने में भी नहीं करते थे। देखिए मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, गांधी को लेके कहावत है, कहावत क्या है, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी। अब जरा ये सोचिए ये ऐसी कहावतें बनती कैसे हैं, ये हमारे राष्ट्रीय मनोविज्ञान को दर्शाती है, मजबूरी का नाम महात्मा गांधी, यानी कि हमने गांधी को शायद मजबूरी में स्वीकार किया है, गांधी को कोई ना पूरी तरह पसंद नहीं कर रहा, फिर भी गांधी की के अलावा, जिसको गांधी गांधीयन वे हम कहें, उस मार्ग के अलावा शायद कोई और मार्ग दिख नहीं रहा था हमें।
इसलिए बहुत सारे डिससेटिस्फेक्शन के बावजूद, बहुत सारे क्रिटिसिज्म के बावजूद हम सब गांधी से उम्मीद करते हैं, हम सब उम्मीद करते हैं। देखिए, आप चाहे भगत सिंह को ले लो या अम्बेडकर को ले लो, वो सब गांधी की तरफ देखते तो हैं कि आपको ये करना चाहिए था लेकिन ये नहीं किया आपने। लेकिन फिर भी अब गांधी होना भी आसान काम नहीं, क्योंकि गांधी का जो जो स्टेचर है या गांधी का जो जिस पोजीशन पे वो बैठे हैं उस पोजीशन पे, और जो जिस जिस तरह का हमारा देश है, कितने तरह के लोग हैं हम, कितने तरह के लोगों के अपनी एस्पिरेशंस हैं, कितने तरह की ग्रेवेंसीज हैं, कितने तरह की शिकायतें हैं, तो उन तमाम शिकायतों को दूर करना आसान नहीं एक व्यक्ति के लिए। तो इसलिए हम रह रह के भी, उसके प्रति डिससेटिस्फाइड होके भी हम गांधी की तरफ ही देखते थे, और गांधी ने हमारी उस उम्मीद को काफी हद तक अपने तरीके से पूरी भी करने का प्रयास किया है। देखो, सबकी उम्मीदें एक साथ पूरी नहीं हो सकती, क्योंकि कंट्राडिक्शन इतने भारी हैं इस देश में। आप इसको नेशन तो कहते हो, असल में तो मैं अम्बेडकर का शब्द यूज करूंगा, दिस इज नॉट ए नेशन, दिस इज ए नेशन इन मेकिंग। ये बन रहा है, बनाना है अभी हमें, तो गांधी इस राष्ट्र को बना रहे थे। अब जैसे दो एक्सट्रीम्स की दो मैं बात करूं, तो एक तरफ ब्राह्मण है या सो कॉल्ड ऊंची जातियों के लोग हैं, तो दूसरी तरफ दलित भी हैं इस देश में। अब दोनों की एक्सपेक्टेशंस को पूरा कैसे करोगे आप? तो क्योंकि दोनों में पैराडॉक्स बहुत भारी है और दोनों ही उम्मीद लगाए, तो मेरा ये नजरिया बना कि गांधी को गांधी की जगह रख के हमें देखना है, अपने नजरिए से नहीं, अपने वेस्टेड इंटरेस्ट से नहीं या अपने दृष्टिकोण से नहीं। तो ये हिस्टोरियन का नजरिया होता है। और दूसरी बात ये है कि गांधी को देखते समय हमें उसके उस रोल को, उस वाइडर रोल को जो सोसाइटी के लिए कर रहे हैं या भारत के लिए जो कर रहे हैं, हमें उस रोल को ज़्यादा ध्यान में रखना चाहिए। विद दिस नोट मैं अब इस पे आता हूँ, फ्रीडम मोमेंट का जो मेरा पर्टिकुलर आस्पेक्ट है। देखिए, गांधी जब फ्रीडम मोमेंट में आए, उससे पहले की थोड़ी सी हालत देख लीजिए। कांग्रेस जो है 1920 के आसपास, वैसे 1917 में वो एंट्री ले लेते हैं फॉर्मल, लेकिन उससे पहले वो कई सारे छोटे छोटे मूवमेंट चलाते हैं, लेकिन 20 के बाद वो पूरी तरह नेशनल लेवल पे एक्टिव होते हैं। उससे पहले गांधी का काम है वो, वी हैव टू गो थ्रू दैट, क्योंकि वो बैकग्राउंड है, वो असल में गांधी का मेकिंग भी है। वो है अफ्रीकन पीरियड, जो अफ्रीकन फेज है, वहाँ आप जानते हो गांधी ने 20 साल गुजारे हैं, थोड़ा पीरियड नहीं है ये। असल में तो गांधी के ज़्यादातर आइडियाज वहाँ बनते हैं, और ज़्यादातर जो एक्सपेरिमेंट हैं, गांधी ने किताब लिखी थी ना माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, असल में तो ये किताब भी ज़्यादातर हम लोग कह देते हैं हमने पढ़ी है, लेकिन इस किताब को पढ़ो, ये ज़्यादातर साउथ अफ्रीकन एक्सपीरियंस और थोड़ा सा अर्ली फेज ऑफ इंडियन फ्रीडम जो स्ट्रगल है उस समय जो एंटर किया, 1920-22 के आसपास ये किताब ख़त्म हो जाती है। तो इस किताब से जब आप गुजरो तो तब आपको मेकिंग ऑफ गांधी थोड़ा समझ में आता है। तो वो पीरियड में थोड़ा सा बता दूँ, वहाँ पे गांधी ने, आप अभी प्रांत पे साहब भी बता के गए, वहाँ पे जो जो जिनको क्या किस तरह के मजदूर, कौन से मजदूर कहते थे डॉक्टर साहब, जो जो बाउंडेड लेबर में जाते थे, गिरमिटिया, तो जो गिरमिटिया मजदूर थे, गिरमिटिया, हाँ गिरमिटिया, एग्रीमेंट शब्द से बना है, तो वो उन लोगों के कुछ इश्यूज के लिए स्ट्रगल करते हैं। हालांकि गए तो थे किसी छोटे पर्सनल काम के लिए, किसी व्यापारी के पास वो काम करने गए थे, खैर वहाँ पे उन्होंने सत्याग्रह और इन चीज़ों के एक्सपेरिमेंट किए, और वहाँ से वो फेमस हुए, क्योंकि वो कुछ हद तक, गांधी कभी पूरे पूरी हद तक तो कामयाब हुए भी नहीं, तो कुछ हद तक उनको कामयाबी मिली, उससे उनको अप्रिशिएशन मिला और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में वो एंटर करते हैं। लेकिन अब आपको इंडिया में देखिए, इंडिया में उस समय कई सारी स्ट्रीम है और बहुत ऊंचे स्टेचर के लोग हैं। गांधी ने खुद इस अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि भाई मैं जब कांग्रेस में आया तो मेरी तो पैर कांपते थे, इतने बड़े बड़े लोग, गांधी ने खुद लिखा है, इतने बड़े बड़े लोग, फिरोज शाह मेहता, गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, वो लोग जब बोलते थे, बताइए इनके बीच में मैं क्या करूंगा। लेकिन उन्हीं लोगों ने गांधी को कहा कि आपको आगे आना है। असल में उनकी क्या मजबूरी थी? देखिए, कई सारे पैराडॉक्स हैं, कांग्रेस में भी झगड़े हैं, कांग्रेस में एक्सट्रीम और एक्सट्रीमिस्ट और ये मॉडरेट, ये लोग भी लड़ रहे थे आपस में, सब लोग प्रयास कर रहे थे, सब। असल में गांधी को या भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को उस समय जरूरत किस बात की थी, हमें इस बात को देखना होगा। राष्ट्रीय आंदोलन में
चल पड़ा था। कांग्रेस 20 साल से और उससे भी ज्यादा, बल्कि ज्यादा साल हो गए थे, तो लगातार कांग्रेस काम कर रही थी। कांग्रेस के अलग अलग धड़े अलग अलग एक्सपेरिमेंट भी कर रहे थे, लेकिन ब्रिटिश राज के खिलाफ कोई पावरफुल जन आंदोलन खड़ा करने में उतने कामयाब नहीं हो पा रहे थे। तो इस मामले में लगभग सब पूरी तरह, एक तरह से मतलब कामयाब नहीं थे। तो जरूरत इस बात की थी कि लोगों को जोड़ा जाए। हम सब जानते हैं कांग्रेस से पहले, इससे पहले कांग्रेस का जो मोमेंट है वो एक इलीट मोमेंट है मोस्टली। हालांकि इसको जन आंदोलन बनाने का प्रयास किया लाला लाजपत राय जैसे लोगों ने या तिलक जैसे लोगों ने, लेकिन वो भी उतने कामयाब नहीं हुए थे। अभी भी ये मिडिल क्लास का मोमेंट था। लेकिन भारत, मैंने बताया, बहुत बड़ा देश है, बहुत तरह के लोग हैं, और खासकर जो इस देश के हैव नोट्स हैं उनके मुद्दे अभी कांग्रेस में नहीं आए थे। अगर आप ध्यान से देखें, कांग्रेस का ज्यादातर लीडर मिडिल क्लास का है, जो कि ज्यादातर अपर कास्ट के लोग हैं, ज्यादातर ब्राह्मण और कुछ और दूसरे सेक्शन। तो इसको जब तक लोगों से नहीं जोड़ोगे तब तक ब्रिटिश राज के खिलाफ क्या असर पड़ेगा, एक चीज तो ये। दूसरी जो जरूरत थी वो ये कि ब्रिटिश राज को हम चैलेंज कैसे करें। ब्रिटिश राज के बारे में हम कहते थे इसका सूरज नहीं छिपता था, तो इसको चैलेंज करना कोई आसान काम नहीं है। खासकर हम फोर्स से तो चैलेंज नहीं कर सकते थे, उस जमाने में ऐसी पोजीशन नहीं थी कि हम कोई हिंसक क्रांति कर दें। हालांकि ऐसे प्रयास शुरू हो गए थे, गदर पार्टी भी बनी थी, गदर मूवमेंट भी चला, क्रांतिकारी भी काम करना शुरू कर रहे थे, लेकिन उनके सबके प्रयास बहुत छोटे पड़ रहे थे। तो ब्रिटिश राज को चैलेंज करना, किस तरीके से चैलेंज करेंगे आप, तो उसके लिए गांधी हमारी जरूरत बन जाते हैं। असल में गांधी क्यों जरूरत बनते हैं, क्योंकि इस देश में ज्यादातर जो परंपराएं हैं, इस देश का जो समाज है और जो इस देश की सांस्कृतिक परंपराएं भी हैं और ज्यादातर इस देश के जो धर्म भी हैं, वो नॉन वायलेंस और इस तरह की जो वैल्यूज हैं इन पर बहुत ज्यादा जोर देते रहे थे। वैसे भारत में वॉरियरशिप की परंपराएं बहुत ज्यादा नहीं थी, कुछ थी, जैसे गुरु गोविंद सिंह ने परंपरा शुरू करी थी, लेकिन इस तरह की परंपराएं बहुत ज्यादा नहीं थी। तो भारत के सभी लोगों को किस तरीके से जोड़ा जाए, और ब्रिटिश राज का जो डर है, डर इतना ज्यादा था, उसका डर भी हमें खत्म करना। तो उसके लिए गांधी जी ने एक तरीका दिया, लेकिन गांधी का तरीका एक नहीं है। जब राष्ट्रीय आंदोलन में आते हैं और उनको जब ये रिक्वेस्ट किया जाता है कि आप मोर्चा संभालिए, आप नेतृत्व संभालिए, उस समय वो एक लक्ष्य देते हैं हमें, वो लक्ष्य है स्वराज का। इसको बहुत सिंपल भाषा में जानते हैं, स्वराज शब्द हम पहले भी जानते हैं, लेकिन स्वराज की गांधी की व्याख्या अलग है, ये शब्द पहले भी यूज होता है। तो स्वराज हासिल कैसे हो, पहले तो मैं स्वराज का डिफाइन कर दूं गांधी जी के अनुसार स्वराज क्या है। स्वराज का पहला मतलब तो है देश की एक तरह से अंग्रेज से आजादी। इसके अलग अलग मीनिंग लिए जाते हैं, लेकिन गांधी के नजर में इसका मतलब यही है कि हमें अंग्रेजी राज से या ब्रिटिश राज से आजादी चाहिए। और दूसरा स्वराज का मतलब यह है कि सिर्फ ब्रिटिश राज से आजादी नहीं है, सिर्फ विदेशी राज से आजादी नहीं हासिल करनी, हमें अपने अंदर जो समाज है, भारतीय समाज के अंदर बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारी गुलामियां हैं, उनसे भी आजादी हासिल करनी है। बहुत सारी गुलामियां हैं, आर्थिक तौर पे, सामाजिक तौर पे, साइकोलॉजिकल तौर पे, बहुत सारे मुद्दों पर, इश्यूज पर प्रॉब्लम है, तो हमें उनको भी हासिल करना है। तो दूसरा जो दूसरा स्वराज है, इसको मैं सरल शब्दों में कहूंगा, वो है राष्ट्र निर्माण। हमें नेशन बनाना भी है, ये गांधी खुद जानते थे, ये राष्ट्र बना नहीं है, राष्ट्र ऐसे नहीं बनेगा, बहुत सारे पैराडॉक्स हैं, उन सारे मुद्दों को भी साथ के साथ रिजोल्व करना है। बहुत सारे लोग कहते थे इन मुद्दों को बाद में सुलझा लेंगे, जैसे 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 दलित वाला मुद्दा ही है, इस पे गांधी कहते थे नहीं, इसको भी हमें साथ के साथ हल करना है। ऐसे तो ये स्वराज का जो उसका एक वाइडर परिभाषा है, नेशन बिल्डिंग करना है और नेशन को लिबरेशन भी दिलाना है। सो इसके लिए अब करेंगे कैसे, तो गांधी ने इसके लिए एक प्रोग्राम दिया। गांधी का इसका एक टूल है जिसको बहुत सरल भाषा में इतिहासकारों ने काफी लिखा भी है इस पे, वो टूल है नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस। इसके बारे में हम मेरे ख्याल जानते हैं, अहिंसात्मक प्रतिकार। यानी कि ये कोई कायरता का औजार नहीं है, ये कोई अहिंसा, देखिए अहिंसा को वो एक औजार बना रहे हैं, एक हथियार बना रहे हैं। और क्यों बना रहे हैं, जहां मेरी इसकी अपनी समझ ये है कि गांधी को शायद पता है इस बात का कि इस देश के लोग शायद लड़ना भूल गए हैं, तो ये वायलेंट तरीके से या एग्रेसिव तरीके से तो शायद लड़ भी नहीं पाएंगे,
मैं मजाक में कई बार अपने स्टूडेंट को कह देता हूँ, गांधी को पता था कि हम लड़ना भूल गए और कुछ हद तक जो है अहिंसा कुछ ज्यादा ही हो गई, तो ठीक है आप लड़ नहीं सकते कोई बात नहीं, पिट तो सकते हो, तो पिटते ही आए हो वैसे सदियों से, मेरा तो अपना ये मानना है। भारत में देखिए गुलामियां, इवन जो है विदेशी शक्तियों की गुलामी भी बहुत अरसे से चली आ रही थी, कई तरह की गुलामियां हमने झेली। तो ये नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस क्या है कि आपको आपको अंग्रेज का विरोध करना है, अहिंसात्मक तरीके से करना है, उसमें क्या कर लेंगे आपका, किस कानून के तहत आपको क्या सजा देंगे, और सजा दे भी देंगे तो कितनी बड़ी सजा होगी, और अगर देते भी हैं जेल में डाल भी देते हैं तो जिनकी जेलों को आप भर दो ना। नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस ये उसका एक बेसिक हथियार है गांधी जी का, और ये किस लिए है, ये बेसिकली इसका जो टारगेट है वो अंग्रेज है या विदेशी जो हुकूमत है वो है, हमें इसको हिलाना है। लेकिन अगर इसको और ज्यादा देखिए, इस नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस का जब उन्होंने एप्लीकेशन किया, हम जानते हैं ये कितना धारदार हथियार था, कैसे वो छोटे से मुद्दे को लेके इस हथियार का यूज करते हैं और कैसे वो बहुत बड़ी चीज बन जाता है। जैसे आप देखेंगे बाद में नमक वाला छोटा सा एक इशू लेके उन्होंने कितना बड़ा आंदोलन खड़ा कर दिया, या उससे पहले असहयोग का जो आंदोलन है वो भी जो है जिसका ब्रिटिश राज मजाक उड़ा रहा था वो कितना सीरियस आंदोलन बना। तो इस हथियार के जरिए वो ब्रिटिश राज को चैलेंज कर रहे हैं, इसमें इस हथियार का इस्तेमाल जरूर कर रहे हैं लेकिन असल में उनके कई सारे और टूल्स हैं जो साथ के साथ अप्लाई हो रहे हैं। मैं उन टूल्स की ओर बात कर दूं, इसी का एक हिस्सा है सत्याग्रह, सरल शब्दों में आप जानते हो इसका मतलब सत्य के लिए आग्रह। तो ये एक प्रकार से अपनी बात को मनवाने का एक तरीका था, अपने आप को ही हम थोड़ा टॉर्चर कर सकते हैं, लेकिन हमें इस तरह के तरीकों की जरूरत थी ताकि सब लोगों को जोड़ा जा सके। इसी तरह दूसरा कई सारे उन्होंने और टूल्स दिए, जैसे नॉन कोऑपरेशन, हमें सहयोग नहीं करना, इतना तो हम कर सकते हैं, हमें ब्रिटिश राज को कोऑपरेट नहीं करना, तो नॉन कोऑपरेशन। और साथ में इसमें एक चीज और है जो पहले से भी चली आ रही थी, बायकॉट का हथियार पहले भी यूज किया गया है, गांधी कोई नई चीज नहीं कर रहे हैं लेकिन बहुत सारे हथियारों का वो बड़ा मौलिक ढंग से ओरिजिनल ढंग से यूज कर रहे हैं। तो बायकॉट, विदेशी चीजों का बायकॉट कर देना, हमें उनकी कोई चीज नहीं चाहिए, हमें उनके कपड़े नहीं चाहिए। मैंने जो ओरिजिनल सोर्स देख रहा था तो गांधी जब विदेशी कपड़ों की होली जलाने की बात कर रहे थे तो लोग अपनी कीमती चीजें, कीमती कपड़े जो है वो जला डालते थे, तो इसका इसकी जबरदस्त अपील थी। लेकिन बायकॉट सिर्फ कपड़ों का नहीं है, विदेश की हर चीज का, उनकी संस्थाओं का भी बायकॉट करना है, उनके कानूनों का भी, उनकी हर चीज का बायकॉट करना है, उनके प्रोग्राम्स का बायकॉट करना है। एक चीज और है, वो है सिविल डिसोबीडियंस। ये अलग अलग टूल्स हैं, मैं सरल शब्दों में बता रहा हूँ, इनके कई तो जो टूल ऐसे हैं जिनको उन्होंने आंदोलन का भी नाम दिया। अब जानते हो सिविल डिसोबीडियंस एक मोमेंट चला, लेकिन ये असल में टूल है कि हमें नागरिक नाफरमानी करनी है, ये एक तरह से अगला चरण है बायकॉट और उसके बाद असहयोग के बाद, कि हम आपकी नाफरमानी करते हैं, आपके कानून को नहीं मानते, आपकी किसी आदेश को भी नहीं मानते, आपको टैक्स भी नहीं देंगे। तो धीरे धीरे जैसे जैसे आंदोलन में मैच्योरिटी आती है, मैं उस पर भी थोड़ा सा बाद में आऊंगा, तो वो ये एक टूल देते हैं। लेकिन साथ के साथ एक चीज और भी है, वो है राष्ट्र निर्माण, हमें अपनी अंदरूनी समस्याओं से भी जूझना है। इसके लिए गांधी एक बड़ा धारदार कार्यक्रम देते हैं, ये भी आप हम सब जानते हैं, लेकिन वो साथ के साथ अप्लाई कर रहे हैं, हम ये देखना है। वो है कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम। कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम पे काफी चर्चा पहले भी हुई थी, पीछे जब सेमिनार हुआ था। कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम में बहुत सारे एस्पेक्ट हैं, बाद में इसमें कई सारे एस्पेक्ट शामिल होते होते 10-12 एस्पेक्ट हो गए इसमें, लेकिन इसके जो बेसिक 4-5 पहलू बड़े इंपॉर्टेंट हैं। पहला पहलू क्या है? पहला है स्वदेशी। स्वदेशी में खादी पे उन्होंने जोर दिया, चरखा पे जोर दिया, ये असल में सिंबल बनाया, और खादी देखिए कपड़ा हर आदमी को पहनना है, तो विदेशी कपड़ों के बायकॉट से तो बात नहीं बनेगी ना, हमें देशी कपड़े को भी बढ़ावा देना है। और बुनकर, देखिए उनकी उनका जो स्वदेशी का मतलब है वो कोई भारतीय पूंजीपति से नहीं है, वो एक बुनकर को एम्पावर कर रहे हैं, क्योंकि हम जानते हैं डी इंडस्ट्रियलाइजेशन शुरू हो गया था उस जमाने में भी, शुरू हो गया था अंग्रेज मतलब जो अंग्रेजी जो चीज़ जो आ रही है उसके कारण भारत की जो उद्योग हैं खासकर कुटीर उद्योग ये नष्ट हो रहे थे। तो असल में ये जो स्वदेशी है या जो खादी जिसको प्रतीक बनाया उन्होंने, ये सिर्फ खादी के लिए नहीं है, ये ग्राम उद्योगों के लिए है, ये तमाम जितने भी जैसे बुनकर हैं, कारीगर हैं तमाम तरह के, या इस देश के जो मेहनत कश लोग हैं जितने भी, इसमें जो है सभी तरह के लोग आ जाएंगे,
उन सबको एम्पावर कर रहे हैं, वो ग्राम उद्योग को खड़ा कर रहे हैं। तो ये राष्ट्र निर्माण का काम है। बायकॉट एक डिस्ट्रक्टिव काम कह सकते हो, तो साथ के साथ कंस्ट्रक्शन भी हमें करना है। और स्वदेशी में आप जानते हो स्वदेशी स्कूल भी खोलने, अब वो कह रहे हैं विदेशी शिक्षा का बायकॉट कर दो। जब वो कहते थे शिक्षा का बायकॉट करो तो जयप्रकाश नारायण जैसे लोग स्कूल छोड़ देते हैं, कॉलेज छोड़ देते हैं। लेकिन स्कूल कॉलेज छोड़ देना तो काफ़ी नहीं है ना, आपको राष्ट्रीय स्कूल भी बनाने पड़ेंगे। गांधी ने राष्ट्रीय स्कूल बनाने की भी मुहिम शुरू करी, कांग्रेस के नेतृत्व में ये सब होता है और बहुत सारे राष्ट्रीय स्कूल या कॉलेज बनते हैं। मैंने देखा हमारे रोहतक में, मैं खुद रोहतक से हूँ, वहाँ पे वैश्य कॉलेज बनता है, उसमें गांधी आते भी हैं। तो इस तरह के बहुत सारे कॉलेज जो है उनका उद्घाटन होता है। तो ये स्वदेशी, ये जो कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम है इसको देखिए। इसका जो दूसरा आस्पेक्ट है वो है, दूसरा आस्पेक्ट है हिंदू मुस्लिम यूनिटी। गांधी इस पर बड़ा जोर देते थे, हालांकि गांधी की बड़ी इमेज है ना वो सनातनी हिंदू की है और वो कहते भी थे मैं सनातनी हिंदू। लेकिन इस मामले में, सेकुलरिज्म के मामले में या कम्युनल हार्मनी के मामले में, गांधी का बाकी लोगों से बहुत तीखा मतभेद है और इसी पर डिबेट चलती भी रहती है। गांधी मुस्लिम्स के जो मुद्दे हैं, जितने भी मुद्दे हैं, इवन इमोशनल मुद्दे भी, उनको भी राष्ट्रीय एजेंडा में शामिल करते हैं। आप सब जानते हो खिलाफत का जो मुद्दा था ये एक इमोशनल मुद्दा है, और कई लोगों ने कहा कि ये तो पैन इस्लामिज्म की बात कर रहे हो आप। लेकिन गांधी ने कहा कि नहीं, इस राष्ट्र को जोड़ना है तो मुसलमानों को जो कि चाहे इमोशनल मुद्दे भी हैं और उनके सोशल मुद्दे भी हैं, उनके तमाम मुद्दे हमें लेने पड़ेंगे, उनके पॉलिटिकल मुद्दे भी। तो गांधी साथ में, ये तो मैं उसके एजेंडा की बात कर रहा हूँ, पॉलिटिकल एजेंडा की, लेकिन गांधी प्रैक्टिकली सोशल लेवल पे दोनों कम्युनिटीज को जोड़ने की बात कर रहे हैं। और उसके लिए वो बाकायदा उन्होंने कंपल्सरी किया कांग्रेस के वर्कर्स के लिए, जब भी वो अध्यक्ष रहे, और अध्यक्ष ना भी रहे वो तब भी अध्यक्ष ही थे, तो कांग्रेस के वर्कर के लिए गांधी का एजेंडा मानना जरूरी ही था एक तरह से, कि आप सभी लोग हिंदू मुस्लिम यूनिटी के लिए कंक्रीट एफर्ट करेंगे। उसके लिए सप्ताह भी मनाए जाते थे, उसके लिए जो है मिलना जुलना भी होता था, वगैरह वगैरह सारी बातें। एक तीसरा इसका जो एजेंडा है, मैं तीन चार इसके मुख्य एजेंडाज की बात कर रहा हूँ, वो है अनटचेबिलिटी अबोलिशन, छुआछूत निवारण। ये बहुत बड़ा इश्यू है, गांधी जानते थे इस बात को। देखिए गांधी से पहले अगर हम देखें तो दलित वर्ग का मूवमेंट शुरू हो चुका है, और देश के दक्षिणी हिस्सों में मैं फूले पे काम कर रहा हूँ, आप जानते हो फूले कितने रेडिकल थे 19वीं शताब्दी में हो चुके हैं, और फूले ब्राह्मणिज्म के खिलाफ एक तरह से रिवोल्ट की बात करते हैं। तो उससे दलित मूवमेंट की शुरुआत हुई, देश के अलग अलग रीजन्स में जो है ये मूवमेंट चलता है। तो गांधी को या कई लोगों को ये लग रहा था कि शायद जो है दलित मूवमेंट का ब्रिटिश राज भी मिस यूज कर सकता है, लेकिन ना भी इसका, चलो पॉलिटिकल आस्पेक्ट छोड़ भी दें थोड़ी सी देर के लिए, हालांकि पॉलिटिकल आस्पेक्ट भी है उसका, लेकिन गांधी को ये लगता था, जेन्युइनली ये लगता था कि ये समस्या बहुत ही जेन्युइन प्रॉब्लम है। अछूतों के साथ जो हमारा व्यवहार है वो बहुत अमानवीय है, इसलिए गांधी ने इसकी बड़ी सख्त शब्दों में बिल्कुल शुरुआती दौर में ही निंदा करनी शुरू कर दी थी। अगर आप बाहर जाइए, जो पहला आंदोलन है असहयोग आंदोलन, उसके ही अगर प्रोसीडिंग्स देखें ना, गांधी अपने भाषणों में ये कहते थे कि ये एक प्रकार की गुलामी जो हमारे ऊपर आई है, उसी तरह की गुलामी हमने अपने दलित भाइयों पर लाद रखी है, और इसलिए हम ये लोग तो गुलामों के भी गुलाम हैं, हमें इनको लिब्रेशन देना होगा, और ये मेरी पहली शर्त है। और उसके लिए बड़े अनोखे प्रयोग करते थे वो। जैसे मैं एक एग्जांपल दूं, जब वो भिवानी में आए, मैं वो भिवानी की कॉन्फ्रेंस का फिर जिक्र करूं, तो वहां पे उन्होंने देखा, और ये हर जगह करते थे वो, वहां पे देखा कि जो दलित वर्ग के लोग हैं वो अलग साइड में बिठा रखे हैं और दूसरे लोग अलग साइड में। ये हर जगह होता था, ये फिनोमिना, ये आज का भारत नहीं है, ये भारत 20वीं शताब्दी के अर्लियर फेज का भारत है, जब समाज में इतनी भारी विभाजन था। आज भी गांव में इस तरह का विभाजन आपको मिल जाएगा, वरना दलित वर्ग पे अत्याचार नहीं हो। खैर, तो गांधी ये कहते थे मेरी पहली शर्त ये है, मैं जब बोलूंगा, जब इन दलित भाइयों को आपने जो अलग बिठा रखा है, गांधी का अपना शब्द था वो, बाद में उन्होंने हरिजन शब्द यूज किया, इनको आप मिक्स करें, अपने अंदर बिठाएं। और साथ में वो ये भी कहते हैं, इतना ही नहीं कि इनको साथ बिठा लो, घर जाके फिर आप झूठा स्नान वनान का ढोंग करें, वो कहते हैं ढोंग करने की जरूरत नहीं है। तो थोड़े से देखिए, हालांकि इस पर बहुत डिबेट है इस मसले पे, कई लोग ये भी कहते हैं, मैं बाद में सवालों में अगर बात आ गई तो बताऊंगा, कि जब अंबेडकर ने पहल करी और अंबेडकर से झगड़ा हुआ, तो गांधी इस मुद्दे पे ज़्यादा सीरियस हुए।
होते हैं, सीरियस होते हैं, और बहुत सारे अंबेडकर के जो कंसर्न है वो समझते हैं और उन पे वो एग्री भी होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि गांधी से दलित या छुआछूत के मुद्दे पर पहले कुछ बोलते ही नहीं थे। गांधी शुरू से ही, बचपन से ही उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखा है कि मैं तो रिवोल्ट करता था इसके खिलाफ। मेरे घर में एक बाथरूम क्लीनर आता था, सब कहते थे मेरे परिवार के लोग कि भाई इसको छूना नहीं है, ऊखा नाम का जो क्लीनर है, लेकिन गांधी कहते हैं मैं उसको छू देता था। इसी तरह गांधी ने जब सत्याग्रह आश्रम बनाया, इसमें सब नहीं साबरमती आश्रम बनाया, वहां आप जानते हो गांधी ने, ये बहुत पहले की बात है, ये 1920 से पहले की बात है, तो गांधी ने उसमें एक दलित परिवार एक को भी रखा, और उसी परिवार की शायद एक लड़की थी जिसका नाम लक्ष्मी रखा उन्होंने। उसके बाद में उन्होंने इंटरकास्ट मैरिज भी कराई। देखिए गांधी वर्ण व्यवस्था की, वर्णाश्रम की बातें जरूर करते थे, लेकिन वो कास्ट सिस्टम के बिल्कुल ही खिलाफ हो गए थे आखिरी दिनों में, मैं आपको ये बताऊं। और एक डॉक्टर था, ब्राह्मण डॉक्टर था, उसके साथ उसकी मैरिज भी हुई, तो और वो कई चीजें उन्होंने कंपलसरी करी, जैसे सफाई की बात हुई, तो वो सैनिटेशन के वर्क को बहुत खुद महत्व देते थे, अपने हाथों से करते थे, सबके लिए वो करना जरूरी था। लेकिन वो साथ में ये कहते थे जो भंगीज वर्क है, सो कॉल्ड जो मैं शब्द यूज कर रहा हूँ, वो कहते हैं ये तो सबसे पवित्र है, ये तो डॉक्टर से भी पवित्र है, ये तो वकील के काम से ही पवित्र है। वकील को तो बहुत गालियां देते थे कि तुम तो सारे दिन भर झूठ बोलते हो, तो वो कहते सबसे महान कार्य तो ये है, ये काम करो और ये करना जरूरी। तो ये जो कंस्ट्रक्टिव प्रोग्राम, इसमें बाद में फिर और चीजें आई बहुत सारी, जिसमें बाद में आदिवासियों के भी मुद्दे जुड़े, कुछ महिलाओं के भी मुद्दे जुड़े, और कुछ और जो है नैतिक जीवन से जुड़े हुए मुद्दे जुड़े, तो ये बढ़ता जाता है। और गांधी इन सारी चीजों को प्रैक्टिस करते हैं बाकायदा, और प्रैक्टिस करवाते भी हैं। तो ये दूसरा जो पहलू है वो है राष्ट्र निर्माण, साथ के साथ होगा। मैं बहुत ज्यादा समय नहीं लूंगा, अब मैं आ जाता हूं नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस का एप्लीकेशन कैसे किया। देखिए सबसे बड़ी जरूरत थी ब्रिटिश राज को हटाना, लेकिन ब्रिटिश राज को वायलेंस के जरिए नहीं हटाया जा सकता, खुद इतना पावरफुल राज है। दूसरा, हमारे देश में वायलेंट परंपराएं ज्यादा रही भी नहीं है, इसलिए उन्होंने ये मार्ग दिया। अब जरा इसकी खूबी देखिए, नॉन वायलेंट रेसिस्टेंस, ये हथियार हर आदमी यूज कर सकता है। जैसे ही उन्होंने ये कहा कि हिंसात्मक तरीके से हमें संघर्ष करना है, तो इस संघर्ष से हर आदमी जुड़ सकता है, इससे एक व्यापारी भी जुड़ सकता है, कोई ज्यादा नुकसान नहीं होता, इससे उद्योगपति भी जुड़ेगा, इससे मिडिल क्लास के लोग भी जुड़ जाएंगे, इससे किसान भी जुड़ सकता है, इससे महिला भी जुड़ सकती है, इससे बच्चे भी जुड़ सकते हैं, इससे बूढ़े लोग भी जुड़ सकते हैं, वृद्ध लोग, और इससे जो है हर सेक्शन जुड़ सकता है, इससे दलित लोग भी जुड़ सकते हैं, इससे किसान भी जुड़ सकता है, इससे ट्राइबल लोग भी जुड़ सकते हैं। इसमें इतनी पोटेंशियल थी इस हथियार में, जब उन्होंने इस हथियार का यूज किया तो शुरू शुरू में लोगों को लगा, ब्रिटिश राज को भी ये लगा कि ये क्या क्या कर लेगा इससे, मतलब इसका बड़ा मखौल उड़ाया गया। जैसे मैं खासकर एग्जांपल दूं, ये बड़े आंदोलन पे बाद में आता हूँ, सबसे पहले उन्होंने छोटे आंदोलन किए है ना, लोकल लेवल पे उन्होंने तीन चार आंदोलन किए, जैसे आप चंपारण सत्याग्रह को देख सकते हो जो बिहार में उन्होंने किया, वो किसानों के मुद्दे पे था। वहीं पे उस व्यक्ति का देखिए करिश्मा देख लीजिए, या लोगों को उन्होंने जो सत्याग्रह करवाया उसका जो असर देख लीजिए कि कैसे जो है ब्रिटिश राज के हाथ पैर फूल गए वहीं पे। उसके बाद फिर उसका एक्सपेरिमेंट कुछ गांधी के अनुयायियों ने भी किया, जैसे बारदोली में हुआ या अहमदाबाद में हुआ, वहां पे उन्होंने पूरी कामयाबी नहीं है लेकिन समझौता होता है, यही गांधी का तरीका है, क्योंकि पूरी चीज नहीं मिले तो कुछ तो ले लो। तो और फिर बाद में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, वहां रोलेट एक्ट पंजाब में लागू किया गया, गांधी ने घोषणा कर दी मैं जाऊंगा पंजाब में, पंजाब के हालत बहुत ज्यादा वायलेंट हो गए हैं, मतलब बहुत काबू से बाहर है। गांधी ने कहा कि नहीं मैं पंजाब में जाऊंगा और मैं वायलेंस तो नहीं करता, लेकिन मुझे अपने लोगों से मिलना है, वहां इतने लोगों को मार दिया गया जलियांवाला बाग में। तो गांधी जब वहां से आए, मैं आपको बताता हूं, जब वो ट्रेन में बैठे थे वहां से जब चले बॉम्बे से, यहाँ पे पंजाब में एंटर भी नहीं कर पाए थे, हरियाणा में एक जगह है पलवल तक ही पहुंचे थे, पंजाब उबलने लगा और पूरा देश भी। देखिए उस व्यक्ति का करिश्मा देखिए कैसे बढ़ रहा है, और पलवल में ही उनको अरेस्ट कर लिया गया, उनको दूसरी ट्रेन में बिठा के लेके गए, और वो एसपी जो उनके साथ है, क्योंकि मैंने वो ऑटोबायोग्राफी पढ़ो ना उसमें ये सारा विवरण लिखा है गांधी ने, तो पता नहीं कहाँ लेके गए, और अल्टीमेटली फिर उनको बॉम्बे में ले जाया गया।
और बॉम्बे में लोगों को जब ये पता चल गया कि यहाँ पे गांधी हैं, गांधी को लाया गया, तो बॉम्बे में भी हालत काबू से बाहर हो गए। उस व्यक्ति ने पूछा, एसपी ने, ये माइनोरिटी चीजें जब आप प्राइमरी सोर्स पढ़ते हैं जब पता चलती है, वो कहते हैं आपने आपने बाबा ये कैसी आग लगा दी इस देश में, हर जगह पंजाब की हालत बेकाबू हो गई, यहाँ की हालत बेकाबू हो गई, आप ऐसा क्या कर रहे हो। तो वो अब बताइए, गांधी कहते मैं तो जो है मैंने तो कुछ किया नहीं है, मैं तो यार शांति की बात करता हूँ। गांधी देखिए किसी से भी नफरत नहीं करते थे, ये जो है ना गांधी का ये जो आइडियलिज्म है इसको अप्लाई करना इतना आसान नहीं है। गांधी कहते थे मैं तो अंग्रेज से, मैं तो आपसे कोई नफरत थोड़ा ना करता, मैं तो आपसे ही प्रेम करता हूँ, लेकिन आपने अवैध रूप से हमारे ऊपर जो राज लाद दिया है देखो इसका तो मैं विरोध करूंगा, मैं अपने स्वराज की मांग जरूर उठाऊंगा, नॉन वायलेंट तरीके से उठाऊंगा। तो खैर गांधी के जो शुरुआती आंदोलन है इनमें ही उसकी स्ट्रेटजी का असर दिख गया था, और इसलिए कांग्रेस को गांधी की जरूरत पड़ती है। देखिए किसी भी जगह हो, अब हम फैलो लोग हैं, हमारे अंदर भी अंदरूनी राजनीतियां चलती हैं, हर जगह होती है ये पावर, जहां होती है वहां राजनीति भी होती है और वहां खिंचाव भी होता है, जर जरा सी कोई बात हो तो उस पर। और गांधी तो कांग्रेस में है तो कांग्रेस के बहुत सारे लोग नापसंद करते हैं गांधी को, ये व्यक्ति कैसे हो जाएगा। लेकिन मैंने जो शब्द यूज किया ना, गांधी के ये जो अपने ही लेवल पे एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, वो अपने स्थानीय स्तर पर आंदोलन चला रहे हैं, उसके कारण कांग्रेस को लगा, कांग्रेस के बड़े बड़े दिग्गजों को लगा कि ये इस व्यक्ति की जरूरत तो है, तो कांग्रेस की वो मजबूरी बन जाते हैं, वो राष्ट्रीय आंदोलन की मजबूरी बन जाते हैं, असल में तो वो हम सब की मजबूरी बनते हैं। तो गांधी जो है वो जो ये प्रस्ताव है असहयोग वाला, ये गांधी का प्रस्ताव पास होता है और गांधी को ही अथोराइज किया गया। असहयोग आंदोलन के बारे में थोड़ा थोड़ा भी अब इन आंदोलनों के बारे में बताता हूँ, और कैसे वो स्टेप बाई स्टेप ब्रिटिश राज के खिलाफ एक जिसको मैंने शब्द शब्द दिया है नॉन वायलेंट रेवोल्यूशन। देखिए मैंने दो शब्दों को मिलाया है, ये रेवोल्यूशन है मेरे विचार में। रेवोल्यूशन जरूरी नहीं है हिंसा की हो, जरूरी नहीं है मार्क्सवादी ही हो, रेवोल्यूशन नॉन वायलेंट तरीके से भी हुई है और इस देश में हमेशा हुई है पहले भी, मैं बुद्ध को भी एक रेवोल्यूशन ही कहता हूं। तो इस देश में नॉन वायलेंट रेवोल्यूशन की परंपरा है और हमेशा से है, तो गांधी कोई नई चीज नहीं कर रहे, गांधी उसी परंपरा को आगे ले जा रहे। तो गांधी ने इसमें एक वायदा किया इस आंदोलन में, जब ये असहयोग आंदोलन जो 1920 में उन्होंने चलाया, 20 और 22 भी 2 साल तक मुश्किल से चला है, 22 के अर्ली पहले महीने में या दूसरे महीने में तो उसको विड्रॉ भी कर लिया गया। इस आंदोलन में गांधी ने साथ के साथ एक और आंदोलन 20 में साथ में स्टार्ट किया, मुसलमानों का जो इश्यू था खिलाफत वाला, खलीफा से जुड़ा हुआ जो मुद्दा था, तो उस पे जो मुसलमान थे वो काफी ज्यादा इमोशनली जो है आंदोलित थे, तो उनका भी इश्यू इसमें साथ के साथ लिया गया। और इस तरह हिंदू मुस्लिम दोनों कम्युनिटी ने, मुझे लगता है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में इससे पहले भी और उसके बाद भी इतना ज्यादा यूनाइटेड होकर नहीं लड़ा होगा। तो गांधी ने वायदा किया मैं 1 साल में स्वराज दिला दूंगा, ये इस आंदोलन का नारा था, स्वराज विद इन 1 ईयर। मजाक उड़ाया गया, वायसराय मजाक उड़ाते थे क्या कर लेगा, लेकिन वही वायसराय उसको खुद, मतलब ये ऑफिशियल पेपर्स हैं उसमें ये पता चलता है, वही वायसराय चिंतित हो गए कि इस व्यक्ति ने, क्योंकि इतना बड़ा आंदोलन बन गया 1 साल के अंदर ही, किसको बुलाना पड़ेगा हमें, हालांकि उसको बुलाने की नौबत नहीं आई क्योंकि गांधी ने खुद ही विड्रॉ कर लिया ये आंदोलन, वरना बुलाना पड़ता। वो आंदोलन वास्तव में बहुत ही सीरियस रूप ले चुका था, लेकिन उसी आंदोलन में एक वायलेंस हो गया, चोरी चोरी चोरा वाला वो आप सब जानते हो, और गांधी जी ने, अब इसकी बहुत सारी व्याख्या की जाती है चोरी चोरी चोरा इंसिडेंट की, बहुत सारी व्याख्या की जाती है, इस बार्टन हिस्टोरियन ने कुछ और चीजें लिखी हैं इस पे, तो व्याख्या करना चलो इतिहासकार का अधिकार है और व्याख्याएं होनी भी चाहिए, लेकिन गांधी को गांधी के नजरिए से जब हम समझे, मुझे तो यही लगता है कि उस समय गांधी को ये लगा, कहा तो उन्होंने ये कि भाई नॉन वायलेंस से हम पीछे हट रहे हैं, ऑब्वियसली ये भी मुद्दा था, लेकिन गांधी को शायद ये लगा कि ये जो आंदोलन है ये अनुशासित नहीं रह पाएगा, हमें डिसिप्लिन वे में कुछ आइडियलिज्म के साथ चलना होगा, तो ये आंदोलन खुद कांग्रेस के ही भी हाथ से जा सकता है। कई सारी व्याख्याएं हुई है इसकी, गांधी ने विड्रॉ कर लिया, किसी की नहीं सुनी। देखिए गांधी सुनते नहीं थे किसी की भी, वो जिद्दी आदमी थे और बड़े व्यक्ति जिद्दी होते हैं, लेकिन इतने भी जिद्दी नहीं थे, मैं ये बता दूं, मैं प्रांत साहब को कह रहा हूं वो सुन रहे हैं, तो बड़े चेयर्स पे जो लोग बैठे हैं उनको कभी जिद्दी नहीं होना चाहिए। तो गांधी ने, देखो मैं एक उदाहरण देता हूं, गांधी ने जब छुआछूत का जो मुद्दा था, पूना पैक्ट वाला जो मसला
आप जानते हो ना, जब सेपरेट इलेक्टोरेट दिया गया तो गांधी ने अनशन कर दिया। अंबेडकर ने कहा कि आप ये जो अनशन पे बैठ गए इसके लिए आपको हम ही मिले, आपको हमारे गरीब लोग मिले, हमें थोड़े से अधिकार मिले हैं अंग्रेजी राज ने जो दिए हैं। नहीं नहीं, एक सेशन और भी है सर, एक सेशन और भी है, तो चलो ये सेशन पूरा मैं कर लूँ, कर चलो कोई ठीक ओके ओके चलो मैं कर ओके ओके ना, इस पर डिबेट भी होगी। तो खैर तो मैं ये थोड़ा सा बता रहा हूँ कि गांधी जब अंबेडकर ने उनको अपील करी, खुद मिले आके, और उन्होंने कहा कि हमारा मुद्दा बहुत जेन्युइन है, हमें भी राइट मिलने चाहिए, जब आप मुसलमान को ईसाई को सबको राइट स्वीकार कर रहे तो हम तो सबसे ज्यादा दबाए हुए। गांधी एक्सेप्ट करते हैं, गांधी विड्रॉ करते हैं, मतलब पीछे हटते हैं, ऐसा नहीं कि गांधी ने कंप्रोमाइज नहीं किए या पीछे नहीं हटे। गांधी ने पूना पैक्ट में दलित वर्ग को दो चीजें और भी दे दी जो शायद उस समय अंबेडकर ने मांगी नहीं थी, पॉलिटिकल एम्पावरमेंट, पॉलिटिकल जो रिप्रेजेंटेशन के अलावा उन्होंने रिजर्वेशन पे भी एग्री किया, और उन्होंने साथ में शिक्षा और नौकरियों का जो रिजर्वेशन इसकी भी बात वहां पे मानी है, तो ये ज्यादा चीज मिली है वैसे देखो तो। हालांकि इस पे डिबेट है, अंबेडकरवादी अभी भी डिबेट करते हैं कि हमें सेपरेट इलेक्टोरेट मिला था वो तो बहुत बड़ी चीज थी, तो वो हमारा छिन गया। खैर देखिए, जब दो लोगों में वो होता है कंप्रोमाइज ही होता है, झगड़े के बाद कंप्रोमाइज कर लेना चाहिए, और गांधी कंप्रोमाइज करते थे, गांधी ब्रिटिश राज से भी कंप्रोमाइज करते थे, तो इतने भी जिद्दी नहीं थे। हाँ, जिद जहाँ पे जरूरी है वहां पे वो करते थे, जैसे कि यहाँ पे किया। और उस आंदोलन के बाद मैं ये बताऊं, उस मोमेंट के बाद गांधी भारत के सबसे अनपॉपुलर लीडर थे, कहाँ तो वो इतनी पॉपुलरिटी थी पीक पे, और कहाँ वो बिल्कुल अनपॉपुलर हो गए। पंजाब में जो ये भगत सिंह जैसे लोग और ये जेपी जैसे लोग, ये सारे नाराज होके चले जाते हैं, और बाद में फिर नई स्ट्रीम बनती है राष्ट्रीय आंदोलन में, उसके भी अपने फायदे हैं। खैर, लेकिन गांधी ने किसी की नहीं सुनी, और ब्रिटिश राज की हिम्मत नहीं हो रही थी उस व्यक्ति को टच करने की इससे पहले। लेकिन जैसे ही आंदोलन विड्रा किया, उसको गिरफ्तार कर लिया, 6 साल के लिए जेल में डाल दिया, और पत्ता नहीं हिला देश में। आप जानते हो गांधी की गिरफ्तारी के बाद कोई किसी ने कुछ नहीं कहा कि अच्छा गया जेल में, लेकिन गांधी अपने आइडियलिज्म से कभी कंप्रोमाइज नहीं करते थे। तो और लोगों को ये समझ में आएगा, आज नहीं आएगा कल आएगा, आजकल हम क्या करते हैं, हमारे लीडर जो है वो जनता की भावना को ज्यादा उसके अनुसार चलते हैं, भावना जनता की इंपॉर्टेंट नहीं होती, लीडर का जो विजन है वो इंपॉर्टेंट होता है, वो उन लोगों के लिए क्या चाहता है, यहाँ ये गांधी से हम सीख सकते हैं। कुछ साल के बाद गांधी की फिर जरूरत पड़ी, फिर वो अगला आंदोलन लेके आए, वह है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। सिविल डिसोबीडियंस में गांधी नमक के एक छोटे से इश्यू से शुरू किया, ये आप सब जानते हैं, वो नमक आंदोलन ही बड़ा आंदोलन बाद में उसको बदल दिया गया। यहाँ पे उन्होंने ना फरमाने की बात कही है कि कानून नहीं मानने हमें, और इनको टैक्स भी नहीं देना, कई काफ़ी सारे इसके डायमेंशन हैं, असहयोग के अलावा और बायकॉट के अलावा, और ये आंदोलन बहुत सीरियस हो गया था, और ब्रिटिश राज को उनको बातचीत की टेबल पे बुलाना पड़ा। और आप जानते हैं गांधी इरविन पैक्ट हुआ, उसके बाद गांधी वहां पे गए गोलमेज सम्मेलन में, वो बात अलग, वो कामयाब नहीं हुआ, लेकिन ये दूसरा आंदोलन था, इससे बहुत कुछ गांधी को राष्ट्रीय आंदोलन को भी हासिल हुआ। जरूरी नहीं है पॉलिटिकल मांगे ही मानी जाएं, असल में राष्ट्रीय आंदोलन का आधार बहुत ज़्यादा बड़ा हुआ। देखिए, गांधी का बेसिक पर्पज ये है कि ब्रिटिश राज के जितने भी आधार हैं, ये स्ट्रेटजी है गांधी की, जितने भी आधार हैं सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक, किसी भी निज़ाम का जो डर है वो बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ है, वो डर निकाल देना है मनोवैज्ञानिक, वो सारे आधार खत्म कर देने। देखिए, ब्रिटिश लोग जो है जेलों में जाके खुश होते थे, एक स्टेज वो आ गई कि हम जेल जाएंगे पवित्र चीज है, तो ये दूसरे आंदोलन में ये चीज हुई। ये आंदोलन भी बीच में विड्रा हुआ, दोबारा फिर उन्होंने शुरू किया। अल्टीमेटली गांधी की जो स्ट्रेटजी है, थोड़ा सा मैं ये बता दूं रणनीति क्या है, इसमें बिपिन चंद्रा की मैं थ्योरी का यूज कर रहा हूं और मुझे ठीक लगती है वो थ्योरी, वो है रेसिस्टेंस कंप्रोमाइज रेसिस्टेंस, प्रतिरोध समझौता प्रतिरोध, एकदम खत्म नहीं कर सकते इतने बड़े राज को, तरीके से आपको सिस्टमेटिकली और क्रोनोलॉजिकली आपको चलना पड़ेगा। तो पहले वो प्रतिरोध और फिर समझौता, समझौता जब आप करते हो तो जनता को कुछ लगता, कुछ मिलता भी है, ये बिपिन चंद्रा का मानना है। और
एक चीज विपिन की साहब की एक ये भी मुझे ठीक लगी कि राष्ट्रीय किसी भी आंदोलन को लंबी दूरी तक खींचा नहीं जा सकता लंबे समय तक, तो इसलिए जनता में थकान आ जाती है, बीच में आपको थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना होता है वरना जनता खुद ही पीछे हट जाएगी। तो ये खास रणनीति के तहत उन्होंने एक के बाद एक बड़े सीरियस ब्लो किए ब्रिटिश राज पे, और अल्टीमेटली जब उनको ये लगा कि अब ब्रिटिश राज के सारे आधार काफी हद तक खत्म हो गए हैं और बड़ा आंदोलन बन गया था, तब उन्होंने भारत छोड़ो का आंदोलन जो है 1942 में कांग्रेस को फिर जरूरत पड़ी और भारत छोड़ो आंदोलन में उन्होंने नारा दिया डू और डाई। उनको अरेस्ट कर लिया गया, हालांकि वो मार्गदर्शन नहीं दे पाए, इसलिए आंदोलन वायलेंट भी हो गया, काफ़ी सारी हिंसा हुई, अंग्रेजों ने क्रश भी कर दिया, और ये जे पी जैसे लोग या जैसे लोग वो काफ़ी काम करते रहे उस आंदोलन में। तो उसमें कई लोगों ने ये कहा कि डू और डाई में गांधी डिरेल हो गए, लेकिन गांधी डिरेल नहीं हुए हैं, अभी भी वायलेंस पे खड़े हैं, वो कह रहे हैं करो या मरो। कई लोगों ने इसका मतलब कुछ और निकाल लिया, वो बात अलग है, क्योंकि गांधी खुद भी अरेस्ट हो चुके हैं, सारा कांग्रेस लीडर। ओके सर, करता हूँ, बाकी जो है डिबेट में वो चीजें आ जाएंगी। तो मैं अब लास्ट की जो बात कहता हूँ, ये आंदोलन इतना कामयाब हुआ कि ब्रिटिश राज के जितने भी जो बेसिस है मेरे विचार में खत्म हो गए थे, और खासकर जो है आर्मी तक में भी बगावत की चीजें आ रही थी। आप जानते हैं नेवी में भी जो है रिवोल्ट की चीजें कुछ ऐसे संकेत देखे गए, और अब ब्रिटिश राज को ये था कि यहाँ से जाना है। तो हालांकि मैं ये नहीं कहता कि सारा श्रेय हम गांधी को दे दें, नो डाउट दूसरी स्ट्रीम्स का भी योगदान है, लेकिन मुझे इतना जरूर कहना है और ये हमें मानना होगा कि गांधी ने ब्रिटिश राज के सारे आधारों को किस तरीके से बड़ा खूबी के साथ अपने इस हथियार से खत्म किया, वो बेजोड़ था। तो ब्रिटिश राज से हमें जो आज़ादी मिली उसका बहुत हद तक, काफ़ी हद तक हमें श्रेय गांधी को ही देना पड़ेगा। और एक चीज़ और मैं कह दूं, जो और इतिहासकार कई और इतिहासकारों ने भी कही है, कि भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन दुनिया के इतिहास में, दुनिया में और भी आंदोलन चले हैं उनके इतिहास में बहुत ही खूब शानदार स्थान रखता है, इसलिए कि हमने बहुत कम खून खराबा करके आज़ादी हासिल करी, हमने जो है नैतिक साधनों का इस्तेमाल करके आज़ादी हासिल करी। आज हम गांधी की भले ही ना कदर करें, लेकिन दुनिया में इस बात को माना जाता है कि भारत ने जो आज़ादी हासिल करी वो बड़े अच्छे साधनों का इस्तेमाल करके हासिल करी, और इसलिए भारत को और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को और सम्मान की निगाह से हम देखते हैं। कुछ सारे वो पहलू इसमें छूट गए हैं थोड़ा समय की कमी के कारण, वो डिबेट में हम ले लेंगे। इन्हीं शब्दों के साथ आई एम थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू, थैंक यू। The third great man who was not a Gandhian because he was his earlier books are critical of the title itself. Yeah, reflect. Titles themselves reflect it. And he himself says that his vision as a historian is guided by Fule, Ambedkar, and the French post-structuralist thinker Michel Foucault. And now he seems to be virtually speaking like a Gandhian. And he said that human freedom is not a three countries who have attained freedom from Britain through three methods. The United States of America had a war of independence, a revolution. Canada became an independent nation from a colony through an evolution, totally evolutionary, no revolution at all. The Parliament of Canada became independent of the Parliament of London in 1931. The Supreme Court of Canada became independent of the Privy Council in London in 1949. And the Crown of the United Kingdom is still the Crown of Canada.
and every Canadian dollar bears the crown of Queen Elizabeth, even today. And the third way is the Indian way, and it's unique in the sense that Gandhi combined, as you say, elements of both the ways. It's a middle path, so to say, between revolution and evolution. And what a number of times you refer to resistance, nonviolent resistance. Eric Erickson calls it militant nonviolence. Militant has become a word of abuse, a word to be fearful of today. Eric Erickson calls that Gandhi was a militant nonviolent person. His ideology was of militant nonviolence, militancy of nonviolence. He was prepared to suffer during the salt satyagraha that you mentioned. Teams of satyagrahis would proceed, they would beaten up, fall down, volunteers will take them away, another team would come and they would defy the law and they would be beaten down, they would be taken away, a third wave of satyagrahis would come and they would not raise their hands. They were prepared. And an American news reporter ran to the teleprinter and wrote to his newspaper in New York that today I have seen the flickering flame of the mightiest empire in this world. It's flickering. I have seen it so weak today. And after seeing this scene of, militant nonviolent method in practice. When Gandhi came to India from South Africa, the way of Gokhale and Ranade has failed. Gokhale and Ranade believed in they believed in legal methods, legal petitioning. And the legal petitioning would not produce any change in British policy. And the second way was that of Tilak. Tilak was ambivalent between legal method and violence, revolution. The way of Gokhale had failed totally without any effect. And the way of Tilak was crushed by the mighty arm or coercive power of the British state. And Gandhi discovered a middle way, and that finally succeeded. It's another question whether Gandhi would have succeeded against the British Empire. Would he have succeeded against the German Empire? Would he have succeeded against the French Empire? That is a doubtful question. It's doubtful. I'm a student of federalism. I'm a political scientist, and my major concern has been with federal studies. The colonies that were governed by the British are mostly federal countries after independence. Colonies ruled by the Germans and French, they could never become federal countries. They have mostly become unitary countries because plurality had no place in the French approach or German approach, but the British approach accepted pluralism, and it is reflected in the, even after they left the country, it is reflected in world history today, all around the world. So I would not take more time because, you may have very pertinent questions, and that will bring out many more things that you may not have been able to highlight. Thank you, sir. Yeah. So
There are no questions. Any? May I ask one? Hi, sir. Yeah. One sir, a mic on. It was so enlightening. Thank you. I have known much about movies. I've seen so many movies, and I've written two plays on Mahatma Gandhi. Achha. And yet, it was so incomprehensible that I could never understand. But you have made it very simple. Gandhi tried.